अस्सलाम फ्रेंड, मैं हूं बुरहान मुदस्सिर और मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज का व्लॉग शुरू करते हैं। मैं अभी जा रहा हूं मैकेनिक के पास, अपनी बाइक का कुछ काम करवाना है। वो जो है ना पीछे पिछले टायर से ना हिलती है, अब पता नहीं उसका व्हील थ्रू होने वाला है, क्या मसला है। तो मैकेनिक के पास जाऊँगा तो पता चलेगा क्या मसला है। बाकी आप लोग मेरी वीडियो को लाइक करें, वीडियो फुल देखें और कमेंट करें अच्छे और चैनल को सब्सक्राइब करें। बाकी कल मैं लेके जाए थे, लेकिन कल बारिश होगी। अब आज भी रोड काफ़ी ख़राब है, लेकिन मैकेनिक की दुकान जो है ना वो तो इलाके में ही, तो उसी के पास जा रहे हैं। तो सॉरी, मैकेनिक की दुकान नहीं, चाचू की दुकान मैं तो अभी मैं अपने चाचू की दुकान पे जा रहा हूँ, तो वहाँ पर जाके काम करवाते हैं। फिर आपको मैं बताता हूँ क्या क्या इसका मसला था। तस्वीर बना रहे हैं कि ये यूट्यूब पे जाएगी। अच्छा इसका होने वाला है व्हील थ्रू ना ना दस वीडियो इसका होने वाला व्हील थ्रू। और एक इसका ना ये जंप है ना वो टेढ़े हो गए। मैं आपको दिखाता हूँ, इधर पीछे को निकला हुआ है, टूट ये नहीं चेंज करवाने हैं दोनों। Give it to me like I love you. ये वाले जंप दो हैं, ये डालने, एक और है एड्रेस होंडा। I love you. ये टूटा है इसका, ये तो हो जाएगा। इसके साथ यहाँ पर होता है। ऊपर वाली तो डाल देंगे इसमें, ऊपर वाली तो बता देंगे, जो कर सकते हैं ऊपर वो कर सकते हैं। ऐसी होती है अंदर। ये सेंटर में तो नहीं है ना। और ये चेंज करवाना पड़ता है, ये बिल्कुल सही है लेकिन चेंज करवाना पड़ता है क्योंकि अनबैलेंस ना हो जाएगा। पहले अगली वाली डाल देंगे ना, हो सकता है वो ये इसका कवर है, इशारे का इंडिकेटर। चेंज करके तो फिर दिखाते हैं। तो अभी मेरा हुआ है अकेडमी का टाइम और मैं जा रहा हूँ अकेडमी, तो वहाँ से पढ़ के आता हूँ। उसके बाद आपसे आगे बाकी वीडियो आपके साथ शेयर करता हूँ। मेरी वीडियो, हाँ उम्मीद करता हूँ सबको अच्छी लगी होगी। आज व्लॉग भी यहीं से शुरू किया था और व्लॉग ख़त्म भी मैं यहीं पर ही कर रहा हूँ। चलो, और बाकी आप लोग मेरी वीडियो को लाइक करें। इंस्टाग्राम का मैंने आपको यहाँ पर यूज़र नेम दिया है, उसको जाके वहाँ पर फॉलो करें। और बाकी मेरी स्टोरियाँ देखें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अच्छे से कमेंट करें। बाकी मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।